सुबह सुबह ऑर्डर लग गया था हमारा होटल पे। सो हेलो गाइस, आप सबको स्वागत है और एक मेरा मिनी ब्लॉग। गाइस अभी ड्यूटी आ चुका है, ड्यूटी लग पड़े जाने के बाद में सब रेडी कर चुका था। फिर ऑर्डर आ चुका था हमारा होटल पे। हमारे पास ऑर्डर आ चुका था विंग्स मंदी। ये सब ऑर्डर दे देते हैं जल्दी से। बना बात है, मुझे भूख लग गया था, नाश्ता कर लेते हैं। कर लेता है रुमाली रोटी और था आलू भिंडी का और रुमाली रोटी। जबरदस्त खाना है, हम लोग बना लिए थे और दूसरा दुकान से रुमाली रोटी लेके आ चुके। रुमाली रोटी भी बहुत ज्यादा सॉफ्ट था, खाने में भी मजा। फटाफट खाना खा लेते हैं। आप लोग भी तब तक सब्सक्राइब कर लो। गाइस आप लोग इतना सपोर्ट करते हुए मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है। आप लोग ऐसे ही सपोर्ट करते रहो। साथ में ड्यूटी का साथ में वीडियो भी बनाने में बहुत तकलीफ हो रहा है। अगली बढ़ूंगा तो खुद का मेहनत से बढ़ूंगा, नहीं तो नहीं बढ़ना है। किसी का हेल्प लेना है तो फिर दोबारा बोल देगा वो मुझे मौका। तो गाइस आप सबको वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।